जलकुंभी एक तैरने वाला पौधा है जो भारत में लगभग हर तालाब पोखरे में मिल जाता है। असल में ये दक्षिण अमेरिका के अमेजन जंगल में से लाया गया था। 18वीं शताब्दी के अंत में इसे भारत में लाया गया था, संभवतः बंगाल में। इसे बंगाल का आतंक भी कहा जाता है क्योंकि यह बहुत तेजी से फैलता है और पानी के स्रोतों को ढक लेता है, जिससे मछलियों और अन्य जलीय जीवन के लिए समस्याएं पैदा होती हैं। यह एक खरपतवार है जो पानी में स्वतंत्र रूप से तैरता है। यह बहुत तेजी से बढ़ता है और एक ही मौसम में 1 एकड़ तक के तालाब को ढक सकता है। यह पानी से ऑक्सीजन खींचता है, जिससे मछलियां मर सकती हैं। यह एक आक्रामक पौधा है जो जलीय पारिस्थितिक तंत्र को नुकसान पहुंचा सकता है।